शहर का प्रताप बाग बहुत ही फेमस जगह है। यहाँ पर कभी दशहरा हुआ करता था। ये एक ग्राउंड थी शहर की, यहाँ पे मुख्य आयोजन किए जाते थे। लेकिन पिछले 10-15 साल पहले कुछ पर्यावरण प्रेमियों ने इस पार्क को, इस जगह को एक बाग के रूप में, एक पार्क के रूप में, एक सैरगाह के रूप में विकसित किया है। बहुत ही सराहनीय काम किया है इन लोगों ने। यहाँ के पर बच्चों के लिए झूले लगे हैं। ये देखिए, NGO अल्फा महेंद्र फाउंडेशन, जो एक समाज सेवी संस्था है, दिवंगत पत्रकार अल्फा महेंद्र के नाम से गठित की गई है। उनके द्वारा पक्षियों की सुरक्षा के लिए, पक्षियों को दाना नहीं मिलता, पानी नहीं मिलता, उनकी सुरक्षा के लिए, उनके संरक्षण के लिए इस पार्क में तकरीबन 35-40 बर्ड फीडर लगाए गए हैं। यहाँ पर पानी बच्चों को मिल सकेगा, पक्षियों को मिल सकेगा। ये देखिएगा, यहाँ पर गौ माता है, उधर एक शेर का बना है, स्टैचू बना है। ये देखिए, अल्फा महेंद्र फाउंडेशन की ओर से बर्ड फीडर। ये देखिए, पक्षी चहल चलाने लगे हैं यहाँ पे आके। ये पानी के लिए है और ये खाने के लिए। बढ़िया डेकोरेशन की गई है, प्लास्टिक की बोतल से या और भी सामान से इसको बनाया गया है। बर्ड फीडर है। ये देखिए, सुंदर बनाए गए।
NGO अल्फा मैथ्यू फाउंडेशन की ओर से जो बर्ड फीडर लगाए गए हैं पक्षियों के संरक्षण के लिए, पक्षियों के खाने के लिए यहाँ पर फीड डाली जाती है, पानी डाला जाता है। देखिए छाया में लगे हैं तो नीचे क्या अद्भुत नज़ारा है। गर्मी के मौसम में भी यहाँ पर सुहाना मौसम है, शीतल हवाएं चल रही हैं। अगस्त भी आ रहा है। ये देखिए तिरंगे की शेप। ये देखिए यहाँ भी तिरंगे की शेप में लगा है, ऑरेंज है, वाइट है। ये देखिए अट्रैक्टिव कलर है, मेहनत की गई है इन बर्ड फीडर बनाने में, लगाने में। हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जलंधर की जनता से अपील करते हैं कि हम लोग अपने लिए, अपने परिवार के लिए बहुत कुछ करते हैं, लेकिन हमें इन जीव जंतुओं के लिए, इन पक्षियों के लिए जो पर्यावरण में हमारा संरक्षण करते हैं, हमें उनके लिए भी कुछ ना कुछ करना चाहिए। आओ हम सब मिलकर पक्षी बचाओ अभियान में शामिल होकर पक्षियों को बचाएं, पर्यावरण को बचाएं। जय हिंद।